हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज लेकर के आया हूँ इस स्पीकर का 4440 एम्पलीफायर के साथ एक साउंड टेस्ट। तो ये डलकेट है। तो इसको मैंने कहा था कि ये वाला जो स्पीकर है ये 4440 के साथ ही जो है थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो आज की वीडियो में वही आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि कितना अच्छा परफॉर्म करती है इसके साथ। तो बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि भाई ये इसके लिए यानी कि 4440 के लिए कोई बढ़िया स्पीकर बताइए। तो इस वीडियो में उनका जो है कन्फ्यूजन दूर होने वाला है। अगर आपके पास एक 4440 का एम्पलीफायर है, चाहे कोई सा भी ब्रांड का हो, तो अगर उनके लिए आप इस टाइप के स्पीकर ख़रीदते हो तो परफॉर्मेंस कैसा रहता है। वैसे 4440 पे ज़्यादा हैवी स्पीकर चलाने का कोई मतलब बनता नहीं है। तो इस टाइप के जो स्पीकर होते हैं वो सही रहता है इनके लिए, इस टाइप के जो एम्पलीफायर होते हैं। तो गाइस चलिए हेडफोन लगा लीजिए आप लोग। तो गाइस सॉन्ग प्ले कर दिया है मैंने। वॉल्यूम करते हैं इंक्रीज। Sound testing. DJ Babu. तो गाइस ये था साउंड टेस्ट डलकेट के साथ। तो जैसा कि मैंने कहा 4440 के लिए ये स्पीकर सही रहेगा। तो वो बात मैंने आपको यहाँ पे वीडियो में दिखा दिया। बहुत सारे सॉन्ग प्ले भी किए हैं मैंने। अभी पता नहीं, मतलब हो सकता है कोई सॉन्ग पे कॉपीराइट भी आ जाए, लेकिन
जो मैंने कहा था उसको क्लियर करना भी ज़रूरी था। तो गाइस परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक मिलेगा 4440 एम्पलीफायर के साथ या फिर कम वोल्टेज के एम्पलीफायर के साथ इस बूफर का परफॉर्मेंस ठीक है। लेकिन गाइस प्राइस ज़्यादा है 380, उस हिसाब से इसमें मटेरियल क्वालिटी उतना अच्छा मुझे पर्सनली नहीं लगा। फिर भी अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो, उसमें मैं क्या ही कर सकता हूँ। बस यही है कि अगर आपके पास 100 वाट का एम्पलीफायर है तब जो है आप इस स्पीकर को अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि 100 वाट झेलने के लिए इसका जो वॉइस कॉइल है इतना कैपेबल नहीं है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।